ये है कस्तूरी गोल्ड अतर, अभी स्टॉक में नया माल आया है। मैं आपको अनबॉक्सिंग करके दिखा देता हूँ। सिर्फ 50 रुपये की एक डब्बी है। जिसको भी चाहिए, नया महू में मेरी शॉप है, अबू बकर मस्जिद के सामने। ये इस तरह का पाउडर टाइप आता है, आपको एक उंगली से लेना है बस। बढ़िया खुशबू है इसकी, ठीक है। जिसको भी चाहिए शॉप पर ज़रूर विज़िट करें।